काली कपालिनी कुल्ला कुरुकुल्ला विरोधिनी चिपचित्ता तथोग्रोग्र प्रभा दीप्ता घनदीपिशाह। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल नीलकंठ ज्ञान में। इस चैनल में हम लोग आपको धर्म से संबंधित बातें बताते हैं। सबसे पहले आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। आज हम आपको बटुक भैरव साधना नियम व सावधानी सिर्फ एक दिन की साधना से पाए सिद्धियां एवं मंत्रों के बारे में बताएंगे। तो दोस्तों, यदि वीडियो पसंद आए तो उसको पूरा जरूर देखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आइए शुरू करते हैं। जय जय श्री राम, हर हर महादेव। ज्यादातर लोग मानसिक अशांति से पीड़ित हैं और ऐसी साधना करना चाहते हैं जिससे उन्हें जीवन में सफलता मिले, मानसिक शांति मिले, उनकी और उनके परिवार की हर तरह के किए कराए और बुरी नजर से रक्षा हो। आज हम बात करने वाले हैं बटुक भैरव साधना के बारे में, जो कि उन साधनाओं में से एक है जो सिर्फ एक रात्रि में सिद्ध की जा सकती है और इसके लिए किसी तरह के तंत्र कर्म की आवश्यकता भी नहीं है। बटुक महाराज की ये साधना पूर्ण रूप से सात्विक साधना है और साधक के जीवन में सुख, उन्नति और सफलता लाती है। अगर आपके घर में अकाल मृत्यु हो रही है, बार बार घर वालों को बुरी नजर लग रही है या फिर काले जादू की वजह से अक्सर घर में कलह का माहौल बना रहता है, तो आपको बटुक भैरव साधना करनी चाहिए। इस साधना को करने से आप किसी भी बाहरी बुरी नजर से बचाव कर सकते हैं। बटुक साधना की वजह से साधक को सिद्धि मिलना शुरू हो जाती है और वो आगे उन्नति के मार्ग में बढ़ने लगते हैं। आम लोगों को बटुक भैरव शनि या माँ काली के नाम से ही डर लगता है, लेकिन क्या वाकई ये साधनाएं आम लोगों के लिए नहीं होती है? तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले वीडियो आपको पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। अगर आपका मन साफ है और आपका रास्ता साफ है तो आपको इन साधनाओं से डरना नहीं चाहिए, क्योंकि सिद्धि होने के बाद ये शक्तियाँ आपको जीवन में हर तरह से आगे बढ़ने में मदद करती है। भैरव कवच की घर में स्थापना करने से ये साधक की हर तरह से बुरी शक्ति से रक्षा करता है। भैरव महामंत्र की स्थापना करना घर में शांति लाता है और भैरव साधना आपको मन की शांति को प्रदान करता है। बटुक महाराज को महादेव के साथ ब्रह्मा के अंश में भी गिना जाता है, लेकिन साधक इससे भ्रमित ना हो। ये साधना हमें महादेव के करीब लाती है। आइए जानते हैं सात्विक तरीके से की जाने वाली बटुक भैरव महाराज की साधना के बारे में। बटुक भैरव साधना। भगवान बटुक भैरव की महिमा कई शास्त्रों में देखने को मिली है। इन्हें महादेव के गण में भी गिना जाता है और माँ दुर्गा के अनुचारी के रूप में भी माना जाता है। इनकी साधना करना साधक को मानसिक शांति और सुख देता है। इनकी साधना में चमेली के फूलों का महत्व है, क्योंकि इन्हें चमेली के पुष्प प्रिय है। भगवान बटुक महाराज को भैरव रात्रि के देवता भी माना जाता है। बटुक भैरव साधना करने वाले साधक को मानसिक शांति प्राप्त होती है, संतान को लंबी उम्र प्राप्त होती है। तो दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। सबसे खास बात यह है कि अगर आप किसी तरह की भूत बाधा किया कराया से परेशान हैं तो शनिवार या मंगलवार के दिन भैरव पाठ करने से आपको सभी तरह के दुख से निजात मिलती है। अगर घर में किसी की अकाल मृत्यु के योग बन रहे हैं या हो रही है तो ऐसी स्थिति में बटुक भैरव साधना पाठ करने से आपको इसका समाधान मिलता है। तंत्र क्रिया में कुल 6 तरह के कर्म माने गए हैं: शांति कर्म, वशीकरण, स्तवन, द्विदेश, उच्चाटन और मारण। इंद्रजाल में आपको तंत्र के 9 प्रयोग, जिनसे मिलकर
इंद्रजाल बनता है वो सब देखने को मिलती हैं, जैसे कि मारण, मोहनम, स्तंभनम, द्विदेशम, उच्चाटन, वशीकरण, आकर्षण, यक्षिणी साधना, रसायन क्रिया। बंगाल का असली जादू इसी पर निर्भर है। आइए जानते हैं बटुक महाराज की साधना के बारे में। घर पर कैसे करें भगवान बटुक भैरव साधना। बटुक भैरव साधना बटुक महाराज की साधना का प्रयोग समय रात्रि काल है। जून महीने में ये साधना की जाती है और साल में सिर्फ एक दिन की साधना से ये साधना उत्तम साधनाओं में से एक है। एक काले रंग के आसन पर दक्षिण दिशा की ओर मुख कर बैठ जाए। अपने सामने बटुक भैरव महामंत्र की स्थापना करें और इसके आगे 5 काले हकीक के पत्थर रखें। सबसे पहले बटुक महायंत्र की पूजा अर्चना करें। इसके लिए यंत्र पर सिंदूर लगाएं, अक्षत, पुष्प और नैवेद्य अर्पण करें। इसके आगे 11 तेल के दिए जलाएं। तेल के दिए के मुंह साधक की तरफ होना चाहिए। दिए में तेल आप कोई भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कोशिश करें कि सुगंधित हो। साधना के दौरान आपको मूंगे की माला, काले हकीक की माला का प्रयोग करना है। बिना किसी भय के आपको निम्न मंत्र का जाप करना है। ओम ओम ह्रीं हूं ह्रीं हूं ओम। इस मंत्र का आपको 51 माला का जप एक रात्रि में पूरा करना है। जब पूर्ण होने पर यंत्र को घर में किसी सुरक्षित जगह पर रख दें। साधना पूर्ण होने के बाद आपको इसका किसी के साथ जिक्र नहीं करना है और यंत्र को ऐसी जगह स्थापित करें कि रोज इसकी पूजा हो। उस समय धूप दीप मिलता रहे। ये साधना पूर्ण रूप से सात्विक है और यंत्र की प्राण प्रतिष्ठा होने के बाद इसका प्रभाव आप अपनी जिंदगी पर साफ महसूस करने लगते हैं। बटुक भैरव साधना का महत्व और फायदे। वैसे तो आप आदमी माँ काली, शनि भैरव साधना के नाम ही डरता है, लेकिन सच्चे दिल से की गई इनकी आराधना साधक को भय मुक्त बनाती है। ये साधक के हर दुख को दूर करती है और किसी भी तरह के काले जादू, किए कराए बुरी नजर, इन सब से रक्षा करती है। साधक को मानसिक शांति और संपदा भी प्रदान करती है। अगर आपका रास्ता सही है तो आपको इनकी आराधना करनी चाहिए, क्योंकि सही तरह से की गई इनकी साधना आपके जीवन को बदल सकती है। ये दोस्तों, आज के लिए केवल इतना ही। हम आशा करते हैं कि हमारी प्रस्तुति आपको पसंद आई होगी। अपने विचार अभिव्यक्त करने के लिए कमेंट करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम लोग आपके मंगल जीवन की कामना करते हैं। सदा स्वस्थ रहें, मस्त रहें और व्यस्त रहें। मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक आप लोग अपना ध्यान रखिएगा। जय जय श्री राम। हर हर महादेव।